इस रेसिपी को सर्दी भर बना करके रख लीजिए, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और सर्दी जुकाम खांसी आपको छू भी नहीं पाएगा। इसके लिए हमने यहाँ पर कुछ अदरक लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अदरक को धो करके अच्छे से छील लेंगे और कद्दूकस की मदद से इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। अब अलग बर्तन में हम डालेंगे 1 कप चीनी और इसमें हम डालेंगे 1.5 कप पानी और चीनी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। चीनी जैसे ही मेल्ट हो जाएगी, कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे और इसको हम लगातार मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। धीरे धीरे एकदम गाढ़ा हो जाएगा और अदरक का जितना भी रस है इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। चुटकी भर हम हल्दी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गाढ़ा होने तक पकाएंगे। ये रेसिपी बहुत टेस्टी लगती है, बच्चे भी इसको शौक से खा लेते हैं, तो बच्चे बड़े सभी लोग इसको खा सकते हैं। इसको आप कांच के किसी भी कंटेनर में भर करके पूरी सर्दी भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। बस 1 चम्मच आपको खाना है, चाहे सुबह खाइए चाहे रात को सोते समय खाइए। पूरी सर्दी भर आपको बहुत ज़्यादा फायदा करने वाली है ये रेसिपी। बहुत पुरानी दादी नानी के ज़माने की ये रेसिपी है, तो आप भी इसे ज़रूर बना करके रखें।